बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम व्यूवर्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ आप सब लोग खैरियत से होंगे। किचन विद ज़ैनब में आज हम लोग बनाने जा रहे हैं मटन की कलेजी, जो कि खून बनाती है और बहुत ज़्यादा मज़े की बनेगी। तो कलेजी बनाने के लिए हमें जो चीज़ें चाहिए हैं, किलो मैंने ली है कलेजी और उसे मैंने छोटे पीस में काट लिया है। इतने पीस में हम इसे काट लेंगे। मेरे पास छोटे प्याज थे इसलिए मैंने 4 से 5 लिए हैं, और अगर आपके पास बड़ा प्याज है तो वो हम लेंगे एक बड़ा टमाटर। एक बड़ा टमाटर मैंने लिया है। 4 से 5 अदद मेरे पास है सब्ज़ मिर्च। 7 से 8 चवे मैंने लिए हैं लहसुन के। हाफ़ टी स्पून हल्दी पाउडर, 1 टीस्पून लाल मिर्च का पाउडर, हाफ़ टी स्पून गरम मसाला और 1 टीस्पून मैंने लिया है नमक। तो आइए स्टार्ट करते हैं। प्याज मैंने काट लिए हैं, तो आइए स्टार्ट करते हैं। अब इसमें जाएगा 1 गिलास पानी। तमाम अज्जा हमने इसमें कर दिए हैं शामिल। अब हम इसे ढक के रख देंगे। पानी इसका हो चुका है खुश्क। अब हम इसकी कर लेंगे भुनाई। हाफ़ प्याली इसमें जाएगा ऑयल का। अब इसमें डालेंगे गरम मसाला। तीन से 4 मिनट हम इसकी करेंगे अच्छे से भुनाई। 3 से 4 मिनट हम इसकी करेंगे अच्छे से भुनाई।
3 मिनट मैंने इसकी की है बनाई। हमारी मज़ेदार कलेजी हो चुकी है तैयार। आप इसको लाजमी घर पर ट्राई करिएगा। किचन विद ज़ैनब में अब हम मिलेंगे नेक्स्ट रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।